गाइस, तो हम लोग चल रहे हैं घूमने आज। देख सकते हैं एक बड़बड़िया लेकर जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप क्या रोड है। देख सकते हैं ना मस्त इसका के आप देख सकते हैं। क्या क्या भाई क्या तो भाई एरोप्लेन जा रहा है, दिखाई दे रहा है पर आपको दिखाई नहीं देगा। देख सकते हो भाई, ये नैया हीरो सब है। अरे भाई क्या कर रहे हैं? सरकार नाम का सरकार है भाई, सरकार इसका नहीं है। देख सकते हैं यहाँ पे गाइस क्या कर रहा है लड़के सब, जुआ खेल रहा है। जुआ गाइस जुआ खेल रहा है। और हमारे गांव के सबसे मस्त हीरोइन देख सकते हैं, एक नंबर। ब्यूटीफुल डरा गई गाइस, डर गई। ये है सबसे गांव की खूबसूरत गाइस। तो देखो बकरी चराने वाले लोग, बकरी चल रहा है, हम लोग घूम रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रहा है, थोड़ा थोड़ा हम लोग जा रहे हैं। थोड़ा ये लोग वीडियो शूट करेंगे। ये लीडर हैं NSD और कार्तिक सर का, इनका हम ID मेंशन कर देंगे। देख सकते हैं करना गाइस। मियां खलीफा के प्यार में पागल हो गया लड़का, इसलिए रो रहा है। उसका फोटो देख सकते। Give me some, I'ma catch a murder case. On my block, in this car, mask on my face. Let's take to give me some, I'ma catch a murder case. क्या गजब फोटो आ रहा है गाइस। ओ भाई एक बार और फिर से देख सकते हो गाइस, यहाँ के लोकेशन ही मस्त है। यहीं पे हम लोग आते हैं कभी का। तो देखिए टीनैया हीरो जा रहा है भाई, हमारे गांव का टीनैया हीरो। हम तो चुप लगा दी जो घर जो
क्या झगड़ा हो गया? चलो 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 जाएंगे। गाड़ी मत दे। जाते जाते घर से साइकिल लेके घर से ब्लॉग में जाने तो बंटी नहीं है तू।